देखिए फ्रेंड, जुपिटर का जो टाइमिंग मिलाते हैं वो हम आपको इसमें बताने वाले हैं कि हमें टाइमिंग किस तरह से मिलाना चाहिए जुपिटर का। इसको हमें टाइमिंग को इस साइड में कर लेना है। ये हमारा टॉप का निशान है, टी है, और टी के सामने हमें इसको मिला लेना है। इसके सामने से हम टाइमिंग इसका आसानी से मिला सकते हैं। ये टी का निशान है और इसके चैम्बर पे ये निशान है, इसको हम टाइमिंग मिलाना सिखाते हैं। यहाँ पे हमें टॉप पे कर लेना है। टॉप पे करने के बाद ये जो निशान है हमारे, इसको यहाँ करना है। कैम को हमें फ्री कर लेना है। ये जो हमारा इधर निशान आ रहा है ये कैम का, इसको यहाँ नहीं मिलाना है। कुछ मिस्त्री हैं हमारे यहाँ को मिला देते हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं मिलाना। फ्रेंड, हमें जो है इस कैम को साइड से नीचे की साइड में रखना है, इस साइड से इस साइड को और इस साइड से इस साइड को। ठीक है फ्रेंड, ऐसे ही आप टाइमिंग इसका मिला सकते हैं।